लेट्स गो ये। यार ये रोल सबसे बुरा लगता है मुझे, रोलिंग करता है अभी सबसे सबसे बुरा। यार गन नहीं मिल रही। गन ही नहीं है आज। आगे ही चलना पड़ेगा, यहाँ पे तो कोई गन है ही नहीं। बंदे आए हैं। ये जा कहाँ रहा है, बिना देखे भाग रहा है यार ये तो। देखना देखना। अरे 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 ओ भाई देख ले इधर, इससे कोई असर नहीं है। वाओ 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 भाई वाओ। देख तो लो इसे, तो देखो भाई मजा आ रहा है इसके साथ खेलने में। उसको पता ही नहीं चल रहा बंदा किधर है, वो तो मस्त घास में लेट गया है। देखो उसको अभी तक पता ही नहीं है कि बंदा किधर है। उसको पता ही नहीं थी यार सीरियसली कि बंदा किधर है। पता नहीं कौन से नशे करके बैठा हुआ था ये। भाई हेल्थ देख रहे हो, बस बच ही गया हूँ भगवान की कृपा से। ये समझ लो। और इस पे लूट अच्छी खासी थी, शायद M24 थी। ओह शिट यार M24 ले ली, तो हम इसका ले लेते हैं। बचा लिया। हूँ।
back to safe zone. No. बैठ भाई जल्दी आ। नेड कर घर में, नेड कर, नेड कर। इस घर में बंदा है एक। Enemies ahead. इसमें भी है एक, अभी M249 चला रहा था। देख आवाज आई, फुटस्टेप आई, फुटस्टेप। वो पीछे से आ रहा है, एक पीछे से आ रहा है, जल्दी पीछे आओ, पीछे। ओह वाह। भाई M249 वाले को मारो पहले, ये बहुत दिक्कत करेगा नहीं तो। Don't shoot. एंगल बना के मारना पड़ेगा इसे, बिना एंगल के नहीं बन पाएगा ये। Fall back to safe zone. और ऊपर की साइड है ये, तो बहुत दिक्कत होगी। वो को मुझे नहीं चाहिए। कभी तो निकलेगा। ओ एक बंदा, बंदा सामने, बंदा। Enemies ahead. एक बॉडी। ओ बच गया। M249 वाले घर पे ध्यान कर रखो। अरे आया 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 आया, वो आ रहा है, वो आ रहा है M249 वाला। M249 वाला आ रहा है। Enemies ahead. नॉक। ओ भाई भाई भाई, इसको मार, इसको मार, इसको मार। अबे क्या हो रहा है मेरे, हाइपर हो रहा हूँ मैं। इधर है एक बंदा। Enemies ahead. वो बचा भाई। इधर एक बंदा जहाँ पे मैं मार्क किया है, वो देख रहा है, देख रहा है, वो देख रहा है। भाई हमें गाड़ी की जरूरत है, गाड़ी की जरूरत है। भागना है यहाँ से। भाई मर जाएंगे, जल्दी चल भाई। Okay. अब हम मरेंगे, क्योंकि ना व्हीकल है हम पे। अब हम मरेंगे। Okay.
पहले back to safe zone. एक बार ये खत्म हो जाए बस, ये वाला बंदा जो है। मैं पीछे से कवर दे रहा हूँ। बहुत सही, भाग भाई भाग भाग, मर जाएंगे नहीं तो भाग भाग, सीधे भाग। Okay. दो और बचे हैं भाई, दो और बचे हैं बस। बस दो और बचे हैं, हम जीत सकते हैं इस मैच को। Okay. जोन में बढ़ता रहा भाई। ओ नहीं नहीं नहीं, वो लगा था पर है नहीं। ओरे ओरे भाई, लोकेशन और पता चल गई। एक ही बचा है, बस एक बचा है, बस एक बचा है। ऊपर वो आया, ऊपर वो आया। यस, परफेक्ट शॉट। डैमेज अब क्या कम रह गया, कोई नहीं। हम भी नाचेंगे। ओ, हमने गलती से कुछ और ही कर दिया। वाओ, It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. थैंक्स फॉर वॉचिंग।